एक सिलेंडर दे दो। हवेली पे आ जाना। अरे ये तो बता दो कितने पैसे लेकर आ जाऊं? अरे ले आना, 4-5 हजार रुपए मिल जाएगा। पर सिलेंडर तो 1,000 रुपए का है ना। अरे पागल, तेरे को पता है ना शॉर्टेज है, 3,000 रुपए लेना मिल जाएगा। अरे मैंने सिलेंडर बुक कराया हुआ, मैं 1,000 रुपए से एक पैसा फालतू नहीं दूंगा। अगर तू 3,000 रुपए नहीं देगा तो मैं तुझे सिलेंडर नहीं दूंगा। चल भाग यहाँ से। क्या कहा रामदादा? बोल, फिर से बोल, क्या कहा? इसने मेरे कॉलर पे हाथ डाला है, मैं साले को सिलेंडर दूंगा नहीं। मामा ठाकुर गुस्सा मत करिए, इस बेचारे की बहन की शादी है, इसको एक सिलेंडर दे दीजिए। अगर ये मुझसे प्यार से सिलेंडर मांगे